हेलो संजय, गुड इवनिंग चंदन महाराज. प्रणाम महाराज. प्रणाम महाराज. नमस्ते नमस्ते सबको. नमस्ते जी. कुंडू जी, आप कुछ कह रहे थे सर? मेरा माइक्रोफोन, मैं मेरा माइक्रोफोन चेक कर रहा था कि आवाज जा रहा है कि नहीं. अभी मैं म्यूट कर रहा हूँ. अच्छा ठीक है. अच्छा, और अब मजुमदार, सपना मजुमदार. हाँ सपना सर, आ गई मैं. यस महाराज जी. महाराज हाँ. ओम सहना भवतु, सहनौ भुनक्तु, सह वीर्यं करवावहै, तेजस्विनावधीतमस्तु मा विद्विषावहै. ओम शांति शांति शांति. हरि ओम. तो आज का जो हमारा सेशन है उसका थीम है, क्या थीम है? लाइफ एनहांसमेंट. लाइफ एनहांसमेंट. लाइफ एनहांसमेंट. ओके. सो सपना, जी सर, शॉर्ट में समरी कर दो. अच्छा जी महाराज. लाइफ एनहांसमेंट. लाइफ एनहांसमेंट यूजुअली मीन एनहांसमेंट ऑफ क्वालिटी ऑफ लाइफ एंड ऑल्सो ड्यूरेशन ऑफ लाइफ. In mythology, there were 8 persons who were Chiranjeevis or immortal. They are Ashwatthama, Bali, Vyasdev, Hanuman, Vibhishan, Kripacharya, Parashuram, Markandeya. But eternal life can be a course too. For example, Ashwatthama is still living with an open, painful wound. In modern times, two attempts are being made to prolong life through technology. What we want is enhancement of a useful, happy, use and peaceful life rather than a painful life, which is a burden on society and the individual. A venerable sage laying paralyzed and unable to speak even may be a source of blessings for hundreds of devotees. Such a life is worth prolonging. But on the other hand, there are extreme cases of unnecessary spending of large amount of money on terminal care when no reasonable expectation of useful life is possible. There is avoidable. That is avoidable. Traditionally, monastic communities in India do not encourage medical intervention in the process of life and death. Now, many non-monastic lay people also adopt a similar attitude. Voluntary termination of life is undertaken by Hindu and Jain monks if there is terminal or incurable illness.
religion plays a major role in life enhancement in senior citizens, but one must prepare for old age from youth itself. Life enhancement has different meaning for poor countries and developed countries. All religious systems have technique of life enhancement. Life enhancement can be by four means. One, physical, mental, social, and spiritual. Physical enhancement is by balanced diet, exercise, pranayama, etc. Mental enhancement is by practicing discrimination, detachment, devotion, and discipline. Devotional music and chanting of mantra can be of great help too. Social enhancement is done by praying for well-being of all and helping others. Spiritual enhancement was done by Sri Shankaracharya, Jesus, Swami Vivekananda, and Sri Ramakrishna. Though their lives were short, it was more intense with spiritual practices. Hence, one should follow them. Of course, spiritual enhancement is more beneficial than physical or other enhancement. Thank you. Very good. Very good. Short ho gaya hai. Now, continuing with that, Kundu. Hello. Yes, Maharaj. You just give replies to the questions I raised about truth. But Itu Kosh also has answered them. She will also read it out. Yes, Maharaj. The first question, what are the grades, types, levels of truth, truthfulness? Truth are of three grades. Absolute truth or reality, which is the same as God. There is no way of knowing it in our day-to-day life. Relative truth, it is absolute truth conditioned by our mind and senses. Like we say, the sky is blue, but in reality, it has no color. An apparent truth, when something appears as something else, like rope as a snake. Why is truth so important? Truth is important because it is very difficult to observe truth in personal life. According to Sri Ramakrishna, observance of truth is the austerity most suited for Kali Yuga. In Srimad Bhagavatam, that of the four limbs of Dharma, only truth remains in Kali Yuga. Mahatma Gandhi equated truth with God. Nothing exists in reality except truth. None can attain God without practicing truth. To remain truthful in thought, word, and deed is always and every time is indeed difficult. The person who tries to observe truth not only has to bear a lot of hardships, but often hurts others too. At times, we have to go against the opinion of the society and undergo tremendous mental conflict between the ideal and our own suppressed desires. How are you practicing it? In my personal life, I am following truth by not doing something which I know to be incorrect. I try to be agreeable and not hurt others by my words and deeds. I sincerely do my duties as a family man and discharge responsibilities without deceiving others. I pay my taxes and follow the laws of the land. How is Sheila related to truth? Modesty or Sheila is concerned with the feelings and well-being of others. The observance of truth as a personal
must be tempered if it conflicts with the interest of others or goes against the good of the greatest number. But one needs to be very careful because it may become a pretext to avoid the austerity and hardship associated with following truth in personal conduct. Okay? Yes, yes Maharaj. Itu? Itu Ghosh? There are three grades of truth. Absolute reality, which is Paramarthik Satya, this is the same as God. Second, empirical truth or Vyavaharika Satya, conditioned by our mind and senses. And third, apparent reality, Pratibhasika Satya, for example, rope appears to be snake. Second question, according to Sri Ramakrishna and Srimad Bhagavatam, the observance of truth is the austerity most suited for and efficacious in the present iron age, that is Kali Yuga. And third answer, I am trying to practice this truth, Mansa, Vacha, and Karmana, trying to tell the truth with shield instead of harsh words. Using untruth only in difficult situations when that is the only option. Question number four. Shield, yes. Is the natural pleasantness, humbleness, and egolessness. It never hurts anyone, which makes the truth complete. It also removes the harshness of the bare truth and makes it benevolent for all. That is, for example, Bharat, the brother of Sri Ram, what he did, that's all. I'm done. Okay. अच्छा तो आपने बोला एक क्या बोला था अभी कभी कभी झूठ बोलते हो ना उसका एग्जांपल दीजिए किसी को बचाने के लिए या अपना भी ऐसा कोई हालत हो जिसमें डेंजर के मतलब सामने है तो उस समय और बच्चों के साथ तो बहुत सारा झूठ बोलना पड़ता है ना उनको समझाने के लिए पड़ता ही है अच्छा खैर चलो अब क्वेश्चंस पे आते हैं संजय अभी तक ने बहुत कम लोगों ने ज्वाइन किया है आई थिंक केवल 12-13 लोगों ने ज्वाइन किया है संजय जी महाराज कोई 12-13 लोगों ने ज्वाइन किया ज्यादा ज्वाइन नहीं किया ना आज अभी 18 लोग हैं हम लोग अच्छा ठीक है ओ अच्छा प्रभा आप कहां कर रहे हो कि लेटिन करने की बात अच्छा ठीक है 21 लोग हो गए महाराज अच्छा 21 लोग जुड़ गए जी ओके ठीक तो अब क्वेश्चंस पे आते हैं सुबीर हां महाराज जी प्रणाम हां महाराज तुमने जो क्वेश्चंस पूछे हैं चलो करो Maharaj, before asking the questions, can I just share what I have written regarding why truth is important and how I am practicing truth? Or can I? फिर से बोलो clear नहीं आया फिर से बोलो. How truth is important and how I am practicing truth? ये इस पे मैं कुछ share कर सकता हूँ Maharaj जी? हाँ करो. Truth is important. मेरी आवाज आ रही है महाराज जी हाँ हाँ आ रही है सर आ रहा है जा रहे हैं truth is important in the following way
book is important in the following ways. It enables one to live without fear and violence. It helps to maintain the society by adopting the laws and regulations, by rooting out corruption. Practice of truth leads to human welfare. Above all, practice of truth helps to practice the other yamas and niyamas simultaneously. God can be realized only by trying to live by the principles of truth. नहीं तुम जो ये बताओ ना तुम कैसे रीड कर रहे हो that is what you wanted to say. By not committing myself or making promises which I may not be able to keep. For example, making statements like good, I will good. Try to come or I will try to go, I will try to do, I will try to eat, whatever, not committing. By practicing moan if my truthful answer can lead to unpleasantness. Number three, by speaking less. Good, good, very good. By trying yes, good. By trying not to show what I am not, I and admit good, to my shortcomings. By not speaking unpleasant truth, very rare telling an untruth which might cause grievous anxiety or ill health. For example, for my mother who is very old and anxious by nature, I sometimes have to tell some untruth so that it does not affect her health. Which is very rare. True, true. That is what I wanted to ask. I mean, earlier I had asked this question. In trying to be just and righteous, even if I have to face criticism, by doing prayaschit, if inadvertently I have said an untruth, trying to be mentally alert about what I'm thinking, saying, or doing. I have given up reading fictional literature. And lastly, by doing swadhyay. Good. Acha prayaschit jo karte ho, kya karte ho? I do either by fasting. Prayaschit kya karte ho? By fasting, number one, or by increasing the number of japas, amount of time I spend japa. In japa. Oh. Take a very good. I am so happy that you have some practical points you have said what you practice. What my article lecture was probably more theoretical. But you have definitely given a number of practical hints of how to practice truth, mourn, speaking less, etc. These are very, very good. And I think everyone would make note of it. Okay. Now your questions. Question, Maharaji. Because of our responsibilities, we are unable to give more and more time to God. And that makes us restless. Previously, in the pandemic times, we could give more time because we were not working so much. But now that we are working more and more with responsibilities, we are unable to give time. And that's what makes me restless. What to do? Now, by responsibility, you only mean your worldly responsibility, isn't it? Yes, Maharaj-ji. We don't have any responsibility to God. We forget about it. And saints, they had only responsibility for God. And they didn't bother about the worldly responsibility. And Bhagwan says, Ananyas chintayanto mam, tesham nishtyabhi yuktanam yoga kshemam vahamya. और संतों का यह हाल था कि वो संसार की रिस्पॉन्सिबिलिटी की चिंता नहीं करते थे और भगवान कर देते थे। एक मुसलमान संत थे हबीब अजमी, उसका डिटेल में नहीं जाऊंगा। वो पहले बहुत सूदखोर था, बहुत कठोर व्यक्ति था, कुछ क्रूर था, कन्वर्ट हो गया, उसके बाद में वो संत बन गया। तो वो घर से चला जाता था कहीं एकांत में, दिन रात वहां ध्यान जप करता था। एक दिन आया तो उसकी वाइफ ने कहा कि देखो खाने पीने को कुछ नहीं है, कुछ पैसा वैसा लाओ, क्या करते हो? तो उसने कहा कि अच्छा तुम 7 दिन काम चलाओ, किसी तरह देखता हूँ, मिलाता हूँ। और बोल तो दिया और जाके फिर वही भगवान के भजन में लग गए, कोई पैसा वैसा कमाने की बात नहीं। 7 दिन जब हो गए तब जा रहे थे तो बीबी को क्या बोलूंगा मैं,
लेकिन वहां जब पहुंचे तो देखा है कि खाने के कमरे में से घर में से खाना बढ़िया पकवान की गंध आ रही थी। जब पहुंचे तो उनकी वाइफ दौड़ के आई, उनको गले लगाया है कि देखो ये अभी कुछ दिन ये कल ही या एक दिन सुबह के समय एक आदमी आया, बहुत सारा खाना आटा गुड़ ये सब बहुत सारा ये दे गया और 1000 रुपये दे गया है और कह गया है कि ये उन्होंने 7 दिन जो मेहनत की उसका मैं तुमको भरपाई दे रहा हूँ। और जब हबीब आवे तो उसको बोलना कि अपना काम चालू रखे, वो मैं भी और भी उसको पैसा दूँ। ऐसे कई एग्जांपल्स तो आपको मिलेंगे। वो लोग करते थे भगवान का काम करते थे, रिस्पॉन्सिबिलिटी फॉर गॉड, बट वी डोंट गो एंड वी आर सो बिजी दैट वी फॉरगेट गॉड। संसार इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। Anyway, ये जो मैंने बताया है तो कंप्लीट ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ अवर थिंकिंग, ये रेयर हैबिट। तो उसके लिए आई हैव सम प्रैक्टिकल सजेशंस एंड विच आई डोंट वांट यू टू वर्ल्डली रिस्पॉन्सिबिलिटी को कम नहीं करिए, लेकिन प्रैक्टिकल सजेशन ये है एटलीस्ट 1 good meditation एवरी डे यू मस्ट हैव। देयर इज नो एक्सक्यूज, सुबह करो या शाम करो, 1 good meditation यू मस्ट हैव। अब टाइमिंग वगैरह डिसाइड कर लिया, आधा घंटा एक घंटा, लेकिन 1 good must। सेकेंड इज फिल अप द ब्लैंक्स, यू नो दैट, यू अंडरस्टैंड, संसार के कामों के बीच बीच में थोड़ा थोड़ा टाइम रहता है। जी जी, अब तुम पेशेंट देख रहे हो तो एक पेशेंट के बाद दूसरा पेशेंट, थोड़ा 5 मिनट का टाइम मिल गया, बहुत भीड़ हो गई तो 4-5 पेशेंट देख लिया, उसके बाद कहना भाई मैं आता हूँ जरा सा, तो समझे कि डॉक्टर साहब गए हैं और बाथरूम में गए होंगे, लेकिन डॉक्टर साहब गए कहें क्या, अपने श्राइन में चले गए। हमने रायपुर में जब डिस्पेंसरी शुरू की थी तो हमने वो हमारा जो एक आई डिपार्टमेंट का कमरा था तो वंस ए वीक काम करता था, आई का डॉक्टर आता था वंस और ट्वाइस ए वीक, बाकी समय वहां पे हमने एक वो रख दिया था, अपने एक फोटो ठाकुर का फोटो लगा दिया था और हमारे जो दूसरे डॉक्टर्स वॉलंटियर्स वगैरह उनको कहते थे जब भी तुमको फुर्सत मिले 5-10-15 मिनट वहां पे बैठ जाए। तो आप संसार का जो काम कर रहे हो उसके बीच में इसको करो। तीसरी बात, स्वामी ब्रह्मानंद जी जो कहते हैं बिफोर यू बिगिन द वर्क रिमेंबर गॉड, डू इट इन बिटवीन और ऑल्सो डू इट इन द एंड। तो दिस आर सम प्रैक्टिकल हैंड्स एंड यू कैन फाइंड आउट योर सेल्फ ऑल्सो। टेबल के ऊपर आपने फोटो रख लिए, सामने फोटो रख लिए, बीच बीच में आंखें बंद कर ली, थोड़ा सा श्लोक बीच में पढ़ लिया, भगवान का किसी न किसी तरह से स्मरण बीच में करना अत्यंत आवश्यक है। और ये नहीं हो सकता, ये नहीं कर सकता, चाहे रिस्पॉन्सिबिलिटी बढ़े तो भी आदमी कर सकता है। और नेक्स्ट, अभी आपकी माँ है, बीमार है, बूढ़ी हो गई है, तो माँ में ही भगवान को देखिए ना, ये तो फंडामेंटल बात है, ये तो हमेशा ही बात करते रहते हैं। जिनको आप जिनकी लिए रिस्पॉन्सिबिलिटी है आपकी काम कर रहे हैं उनके लिए उनका भगवान का चिन्ह, उनके उनमें भगवान को देखिए। दीज आर द टेक्निक्स बाय विच यू मस्ट रिमेम्बर गॉड व्हाइल ड्यूइंग योर वर्ल्डली रिस्पॉन्सिबिलिटी। ओके जी महाराज जी, सम ऑफ देम आल्सो। अच्छा, क्वेश्चन इज द सफरिंग ऑफ अश्वत्थामा ए कर्म फल, is there respite for him as one feels sorry for him, what is the lesson we should learn from this? Aisa hai ki dekhiye isme ye baat to definitely ho jati hai ki long life is not the solution, let us not aspire for a long life, that is the one ji, a good life Shankaracharya Vivekananda Vivekananda the short life 32 life, 30 years, just finish. Jee. So short life, intense life, that is first lesson. Don't worry about a long life. That is the important point. Second point is, Ashwatthama ne itne bhayanak paap kiye ki uske liye usko itna bada dand dena pada. Usne sab sote hue bachchon ko maar dala, uske Draupadi ke unko Pandav samajh ke maar dala, usne उसको क्या नाम वो था ना पर क्या नाम परीक्षित था, है ना, परीक्षित था ना, नहीं वो उनका पांडवों का जो
सेनापति अचानक याद नहीं आ रहा है वो अभिमन्यु अभिमन्यु का नहीं नहीं अभिमन्यु नहीं परीक्षित हो परीक्षित वहां पर उसने इतने घृणित कार्य किए हैं दृष्टद्युम्न परीक्षित तो मैं भी यही तो बोला परीक्षित तो बोला नहीं दृष्टद्युम्न हां दृष्टद्युम्न जो भी हो उसने उसको सोते हुए उठा के और उसको मारा जिसने ये अपने उसके पिता को मारा था द्रोणाचार्य को मारा था हाँ उसने उसको मारा तो इसलिए उसने इसने भयानक खराब काम किए थे कि उसका उसको फल मिलना चाहिए। दूसरी बात यह है कि इसके अलावा युधिष्ठिर ने भी तो झूठ बोला था ना उसी झूठ के कारण तो अश्वत्थाम अपने द्रोणाचार्य की मृत्यु हुई थी नरोवा कुंजरोवा अश्वत्थामा हता नरोवा कुंजरोवा तो उसका भी तो उसे फल मिला था वो तो सत्यवादी था और उसके बाद में उसको झूठ बोलने से उसका जो रथ का जो पहिया है वो नीचे आ गया इतना तो कम से कम लेकिन उसने इतने पुण्य किए थे। ये अश्वत्थामा के जीवन के अंदर अधिकांश जो पापों से भरा हुआ जीवन वही बताता है कि भाई अगर तुम पाप करोगे और तो चाहे बहुत लंबी लंबा जीवन भी होगा तो भी कष्ट पाते थे। जी अब प्रश्न ये है कि shall we feel sorry for him? अब ठीक है प्रार्थना करो उसके बाद लेकिन होगा क्या कुछ होगा क्या अब यही है कि अगर वो भगवान के शरण में जाता है ऐसा तो हम कहीं पढ़ते नहीं है महाभारत में तो श्री कृष्ण के शरण में आया है कि भाई मुझे बचाइए मेरा तो अब हो गया बहुत मैंने कष्ट पा लिया अब मुझे बचाइए मुझे क्षमा कर दीजिए उसको इतना दंड और कितना चाहिए तो वो तो हम पाते नहीं है लेकिन मैं समझता हूँ कि इसके अलावा और क्या होगा ये कहना पड़ता है। ठीक है थर्ड जी थर्ड ड्यूरिंग आवर डे टू डे एक्शंस वी ऑफन ड्यूरिंग आवर डे टू डे एक्शंस वी ऑफन से आई विल डू सो एंड सो बट कैनॉट फुलफिल इट सो वी बिकम अनट्रू टू आवरसेल्फ वी गेट एग्जांपल्स इन कथामृत एज टू हाउ ठाकुर केप्ट हिज वर्ड but huh. for us it is very difficult sometimes jokingly we make statement which though harmless may be untrue in these circumstances all these circumstances should we do prayaschit ye sapna ka question hai maharaj ab bhai aisa hai ki prashn ye hai ki aap prayaschit karo to acha hi hai yani aap thoda upvas karo aur jab dhyan zyada karo to usme kya burai hai तो प्रायश्चित क्या यूं ही बढ़ा दो ना ठीक है भाई हम तो संसार में रह रहे हैं और झूठ तो कभी कभी बोलना ही पड़ जाता है अभी मजाक में ही झूठ बोल देते हैं किसी का नुकसान नहीं भी हो तो भी झूठ बोल देते हैं तो भाई प्रायश्चित अपना बना ही लो ना अबे मैं हजार जप यह है वो मैंने दिन भर में जो जप जो किया असत्य बोली हूँ तो मैं हजार जप हर भर हर दिन ही रोज करूंगी तो उसमें कोई नुकसान नहीं है भला ही है लेकिन प्रश्न यह है कि इम्पोर्टेंट पॉइंट यह है कि जब हम सत्य को पालन करने का प्रयत्न करते हैं तो हमारा मन जो है वो अत्यंत शार्प हो जाता है मन जो है बहुत सजग हो जाता है और ये आध्यात्मिक जीवन की बहुत बड़ी उपलब्धि है। उसके बाद में आपका ध्यान सुपीरियर होगा आपका चिंतन सुपीरियर होगा द होल माइंड इज एक्टिंग इन ए मच हायर एंड शार्पर वे This is the advantage of following the truth. So, more important is prayaschit kar lijiye, lekin try to see that you follow as much as possible truth. Ab jaise kal main kal ki baat batata hu. Kal kya thi kuch tha na kuch special tha. Somvati Amavasya ji ka pravachan tha. Brahmanand ji ka arjan tha. और मुझे भी वहां पे प्रवचन देना था अद्वैत आश्रम में तो मैंने कह दिया मैंने मेरे भी यहाँ भी कह दिया और वहां भी कह दिया अद्वैत आश्रम के भंडारी को बोल दिया कि मैं वहां पे खाना खाने आऊंगा अब उसके बाद मेरे को नहीं वहां नहीं जाऊंगा जाऊं कि नहीं जाऊं अरे वहां तो खाने में मिर्ची होती है वो क्या कहूंगा क्या नहीं खाऊंगा
यहाँ पे तो हमारे सेवाश्रम में तो रोगी नारायण को दी हुई खिचड़ी मिल जाती है, झोल मिल जाता है जो बिना मिर्च का हो, ऐसा मन में होता रहा करूँ क्या नहीं। फिर मैंने कहा नहीं, मैंने बोल दिया है, मैं उसको फॉलो करूँ, आई होल्ड ऑन टू, मेरे को ये ट्रुथ की बात आई, मैंने कहा है कि मैं जाऊँगा चाहे कैसा भी हो मैं जाऊँ, और गया, सब बड़ा आनंद से हुआ, बहुत अच्छा हुआ, यानी बिना मिर्च का ही सब मिला, और फिर थोड़ा सा मिठाई विठाई भी मिल गई, थोड़ा फल भी मिल गया, सब हो गया, बहुत बढ़िया हुआ। तो होल्डिंग ऑन टू ट्रुथ, जो बोला है उसको यथासंभव पूर्ण करने का प्रयत्न करना, और इसलिए बड़े सावधान रहना पड़ेगा कि इधर उधर से हम दूसरी बातें, फालतू की बातें नहीं मन में लावें, बोलने के समय में, संकल्प करने के समय में सावधान रहें। चले विभा, लास्ट क्वेश्चन महाराज, और भी है तुम्हारा है? एक लास्ट क्वेश्चन है महाराज, बोलो। लास्ट क्वेश्चन इज व्हाई इज नॉट फियरलेसनेस कंसिडर्ड टू बी अ वैल्यू और ऑब्जर्वेंसेस फॉर यम एंड नियम, बिकॉज फियरलेसनेस इज कनेक्टेड टू सत्य अहिंसा एंड अस्तेय डायरेक्टली, एज प्रैक्टिसिंग इट वुड हेल्प अस साइमल्टेनियसली टू फॉलो अदर्स। होता है उसको सच बोलने में कोई डर नहीं, वो कोई हिंसा नहीं करता और उसे झूठ बोलने की भी जरूरत नहीं और उसे कोई चोरी करने की जरूरत नहीं है। फियरलेसनेस कैन बी सच ए स्ट्रॉन्ग वैल्यू, तो उसको यम नियम में क्यों नहीं जोड़ा गया है? फियरलेसनेस जो युद्ध में करने वाला है उसके लिए तो फियरलेसनेस बहुत आवश्यक है, जो पाप करने वाला है वो भी फियरलेस होता है। तो जो है ना पाप को, तो उसे को किसी चीज की परवाह नहीं करता है, पाप करता है, फियरलेस होकर पाप करता है, इसलिए ये फियरलेस को कोई एक वैल्यू के रूप में नहीं कहा गया, यम नियम बिल्कुल भिन्न। अच्छा अच्छा जी महाराज जी, चलो नेक्स्ट। अब आएंगे हम आभा विभा, विभा जी, स्वामी जी बोलो। Just as we need physical rest and sleep, we need mental rest, recreation and relaxation for enhancement of mental life. I want to understand this. This is from this I have written na, in yes. my article. Yes, yes. हाँ. उसके बाद में तुमने नहीं पढ़ा? Yes, I have read it, but yet I want to know some. ना वही तो हुआ, मैंने क्या लिखा है वहाँ पे? लिखा है ना music japa. हाँ, म्यूजिक आई हैव रेड, बट म्यूजिक इज अवर प्रोफेशन आल्सो, सो मेनी टाइम्स इट वी गेट टेंस आल्सो, इट क्रिएट्स कॉजेस अ टेंशन टू यू रादर देन रिलैक्सेशन, मेनी टाइम्स इट हैपेंस विद अस, दिस इज वेरी इंटरेस्टिंग। खैर, जप है, स्वाध्याय है जी, avoid those mental things. Mental rest means what? Yes. Mental rest जो है ना, तो वो क्या है कि माइंड एक्टिव रहेगा लेकिन रेस्टिव रहेगा। अगर जब सो जाओगे आप तब क्या होगा, तो माइंड भी सो जाता है जी। We don't want this. कभी आप सीनरी, कोई बढ़िया सीनरी है वहां, उसको देखो तो मन आपका रिलैक्स हो जाए। फिर स्वाध्याय जो है तो भगवान की कहानियां, अरे भाई श्री कृष्ण की कहानियां है ना, वो बालक श्री कृष्ण की कहानियां सुनो, या टीवी देखो, कितना मजा आएगा है? उसमें इतना मजा आता है कि बस वो नटखट है, झूठ बोल रहे हैं, मक्खन खा रहे हैं है? उससे जितना बढ़िया रिलैक्सेशन होगा और इसे कैसे हो। तो स्वाध्याय खास करके ये पुराण की कहानियां वगैरह जो है ये काफी रिलैक्सिंग जी। और इम्पोर्टेंट चीज है, याद रखो कि अब ये तुम्हारे को म्यूजिक में तो टेंशन होता है, लेकिन याद रखो दूसरे कॉजेस में टेंशन नहीं करो, ये न्यूज़पेपर, एडवर्टाइजमेंट और अब टीवी, ये इनसे बचना बाबा। अब ये आप लोग जानते हो कि नहीं, लेकिन तो टीवी तो सबसे भयानक है आज, कुछ तो भी क्या क्या आती रहती, इतनी चैनल्स आई है, कुछ आपने बोला वो क्या क्या सब दिखाते रहते हैं,
और वो 15-5 मिनट में ब्रेक होता है, वो उससे तो आपका मेंटल रेस्ट पूरी तरह नष्ट। ठीक है जी, थैंक यू प्रणाम सर जी। दूसरा एक है महाराज, ये इसी के अंदर मेरा भी सवाल था, यहाँ ले ले आप। व्हाट टाइप ऑफ मेंटल रेस्ट रिक्रिएशन एंड रिलैक्सेशन फॉर एनलार्जमेंट ऑफ मेंटल लाइफ, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ एनलार्जमेंट ऑफ मेंटल लाइफ? नहीं नहीं, एनलार्जमेंट में नहीं है, लाइफ एनहांसमेंट। एनहांसमेंट अरे भगवान, वही तो जवाब दे दिया मैंने, इसी का जवाब दिया है, एनहांसमेंट है। अच्छा अभावी भा, ये जो है ना एक लाफिंग, लाफ्टर जो है ना, लाफिंग एक प्रकार का टेंशन रिलीव करता है, और कई स्थानों पर लाफिंग क्लब है, मालूम है तुम्हें? यस लोग ऐसा मिलके जोर से हंसते हैं, अब वो आर्टिफिशियल होके रियल। अच्छा यदि हृदय से अंदर से यदि वो होवे ना, अंदर से यदि हंसी आवे तो काफी बड़ा रिलैक्स होता है। हो गया आभा? हाँ स्वामी जी, ये there is one paragraph, ये विथ होता है ना, the major cause of mental instability and suffering is attachment to persons, places, things and specific type of activity. Whenever expectations are frustrated, we get upset and lose our mental poise. This is one of the major cause of stress and is going to increase in the future. We must practice detachment and learn be more objective in our approach, not only toward the events of the external world, but also towards the event occurring in our mental world. My question is how to practice detachment and learn to be more objective in our approach toward the external and mental world. Oh, it was a detachment, na? Detachment. अरे भाई सारी गीता तो detachment पे हुए ना। आसक्ति अनासक्ति। माँ शारदा क्या कहती हैं? ये अनासक्ति थी ना माँ में। स्वामी शारदानंद जी ने अंत में कहा था कि इतनी आसक्ति नहीं देखी, इसने अनासक्ति नहीं देखी। तो माँ शारदा में ऐसी अनासक्ति कैसे थी कि इतना राधु राधु करके नहीं रह सकती थी, और बाद में उन्होंने पूरी तरह मराधु को छोड़ दिया। उसके पीछे बात यह है कि उन्होंने संसार में घुसने के पहले और ठाकुर के मार्गदर्शन में कठोर तपस्या, ध्यान जप तपस्या की। तो ध्यान जप तपस्या जब हम करते हैं तो हम बैठकर मन को भगवान में लगाने का प्रयत्न करते हैं। मतलब भगवान में जब मन लगेगा तो संसार से अनासक्त होगा। तो संसार से मन को हटाने का प्रैक्टिस है, इसी को हम कहते हैं डिटैचमेंट की प्रैक्टिस। तो एक मेथड है, अच्छी तरह ध्यान जप करिए, मन को भगवान से दूर लगाने का सुबह शाम अच्छी तरह डीप मेडिटेशन और जप करना चाहिए। एकाग्र मन से संसार से मन को हटाने की प्रैक्टिस करना चाहिए, ये रेगुलरली करना चाहिए। ठीक है। नाउ सेकंड इज, जो गीता में 2-3 बातें उन्होंने कही है, खास करके कर्म के संबंध में उन्होंने कहा है कर्म फल त्याग करो, है ना, सभी कर्मण्येव अधिकारेषु मा फलेषु। फल को त्याग अगर करो, मल की कर्म की इच्छा ना करो, फल की इच्छा ना करो, तो तुम कर्म में आसक्त नहीं होगे। दूसरा अप्रोच है गुणा गुणेशु वर्तन्ते, ये सोचो कि अरे मैं नहीं कर्म कर रहा हूँ, ये तो सत्व रज तम गुण है, ये सत्व रज तम गुण और सत्व रज तम गुण के अंदर कर्म। ठीक है। तीसरा भगवान कहते हैं ईश्वर सर्वभूतानां हृदयेषु अर्जुन तिष्ठति, ईश्वर समस्त हृदय और सबके प्राणियों के हृदय में बैठकर संसार के लोगों को चला रहा है। तो ये जो 3 अप्रोच है ये कर्म के संबंध में है, कर्म में हम किस प्रकार से अनासक्त हो सकते। फिर जो है सर्वत्र ब्रह्म दर्शन, समस्त परमात्मा सब लोगों को ब्रह्म दर्शन करना, या फिर ये सोचना है कि ये संसार ये सब जो है मिथ्या है, मैं क्यों इसको इम्पोर्टेंस, हम इम्पोर्टेंस देते हैं इसलिए हम अटैच हो जाते हैं, उलझे हैं। हाँ, तो वो जगदानंद जी कहते हैं बड़ी सुंदर बात जो इन्होंने कहा ना, इवेंट्स ऑब्जेक्ट सब पूछा है ना, एक्टिविटी इवेंट्स ऑब्जेक्ट इंडिविजुअल। जगदानंद जी ने एक बहुत बढ़िया, जगदानंद जी जो थे श्री राम माँ शारदा के शिष्य थे, लीला प्रसंग का उन्होंने ट्रांसलेशन किया है,
इंग्लिश में द ग्रेट मास्टर, और वो है ब्रह्म ज्ञानी पुरुष थे, ब्रह्मज्ञ थे। एक दिन बहुत ब्यूटीफुल सनसेट हो रहा था, बहुत बढ़िया सनसेट हो रहा था, देखते रहे। हाँ, उन्होंने अपने शिष्य ने उनके साथ में जो सत्स्वरूप आनंद जी को कहा कि देखो कितना बढ़िया सनसेट, कि हाँ महाराज बहुत अच्छा सनसेट। दोनों देखते रहे, फिर धीरे से ये बोलते हैं, पर ये भी माया, ये अप्रोच हमेशा है, चाहे कहीं भी संसार में रहें, कुछ भी करें, लेकिन कोई ना कोई अप्रोच होनी चाहिए, ये माया है या भगवान सर्वत्र विद्यमान है। और जो भी अभी हमने अभी बहुत कई बातें की है, इन सब को याद रखना चाहिए, किसी न किसी प्रकार से इनको हमेशा ध्यान में रखना चाहिए कि हम आसक्त न होवें, क्योंकि किसी न किसी प्रकार से ये सब मिथ्या है, ये ले लो, ये सब भगवान करा रहे हैं, उनकी इच्छा से हो रहा है इत्यादि। प्रश्न ये है, दुर्भाग्य ये है, दुर्भाग्य कहो या जो भी कहो, आप लोग तो माताएं हैं ना, तो माताएं जो है वो जल्दी आसक्त हो जाती हैं, थोड़ा सा हुआ कि आसक्त हो जाती है। माँ शारदा भी आसक्त हो गई थी, लेकिन उसमें हमने डिस्कस कर लिया है कि उन्होंने संसार में घुसने के पहले कर्म साधना कर ली थी। हम ये ना करें, लेकिन कम से कम हम सुबह शाम गहरा मेडिटेशन, गहरा ध्यान करें, मन को संसार से हटाने का प्रयत्न। ठीक है, ठीक है, ठीक है, समझिए समझिए। अच्छा, ये तो मेरा प्रश्न है, एक तो है द लाइफ इज प्रोलॉन्ग्ड टू अपेरेंटली हेल्दी एंड नॉर्मल, इफ द लाइफ इज प्रोलॉन्ग एंड द हेल्थ इज नॉर्मल स्टिल विल द ब्रेन फुल्ली बी एक्टिव एज नॉर्मल आफ्टर सर्टेन पीरियड ऑफ टाइम। इतना उम्र जनरली होता नहीं है। When the age advances, the body may still remain a little active, but brain जो है थोड़ा सा degeneration होने लग जाता है। You see, old age, you are also a doctor, so you know that physical ailment के साथ में body जो है धीरे धीरे wrinkles पड़ने लग जाते हैं, osteoarthritis होने चलता है, हमारे हाथ में एक लाठी आ गई है, कमर में दर्द होने लग जाता है, बाल जो है वो सफेद हो जाने लग जाते हैं। तो जिस प्रकार से डीकेइंग प्रोसेस होती है शरीर में, उसी प्रकार ब्रेन में भी डीकेइंग प्रोसेस होती है, और इसलिए 90% केसेस के अंदर और इवन मोर केसेस के लिए डिजनरेशन ऑफ ब्रेन अवश्य होता है, और इसलिए उसको बनाए रखने के लिए वी मस्ट कीप द ब्रेन एक्टिव, यानी पढ़ाई लिखाई करना है, ट्रांसलेशन करना है, आर्टिकल लिखना है, डिस्कशन करना है, माइंड को बनाए रखने का, एक्टिव बनाए रखने के लिए काम करते रहना चाहिए। बट इट वेरी डिफिकल्ट टू से, बट मोस्ट मेनी केसेस इट डिजनरेट्स। सेकंड, और सेकंड क्वेश्चन है द क्वेश्चन ऑफ यूथनेसिया, इट इज प्रोनाउंसिएशन यूथनेसिया, हां यूथनेसिया is far more complicated and debatable and has many ethical and legal problems attached to it. You see, this is a very big question. मैंने इसीलिए मैंने उसको एक इतना ही sentence जिसने तुमने पढ़ा है उतना question करके मैं छोड़ दिया है। Recently, Supreme Court of India ने euthanasia को legalize कर दिया। अभी तक legal नहीं था। There was not allowed. What is euthanasia? इच्छा मृत्यु। अब चल नहीं रहे हैं, पड़े हुए हैं, खा भी नहीं पा रहे हैं, दिमाग काम नहीं कर रहा है, ऐसी सिचुएशन में क्या करेंगे, रोगों पे बर्डन बना हुआ है, तो ऐसे में आदमी कहता है कि मुझे पॉइजन दे दो, मैं मर जाऊं। मैं जानता हूं एक शुद्ध सत्वानंद जी करके, एक बहुत ही हमारे बहुत रिस्पेक्टेबल एक सन्यासी रामकृष्ण मिशन के थे, यहाँ पे आए थे बनारस में, उनको व्हाट इज कॉल्ड मोटर न्यूरॉन डिजीज हुआ था, यानी सारी बॉडी का मसल्स जो हैं वो धीरे धीरे डिजेनरेट होने लग जाते हैं, टू द एक्सटेंट जो रेस्पिरेटरी मसल्स, जो सांस लेने की मसल्स हैं, वो भी डिजेनरेट होने लगे, और ऐसे में उनको सांस लेने की तकलीफ होने लग गई थी। एक दिन उन्होंने कहा, अशोक मुझे मॉर्फिया दे दो, अब मैं सहन नहीं कर पा रहा, सांस फूल रहा है कंटिन्यूसली, बिस्तर पर बैठे हुए हैं, लेटे हुए नहीं, बिठा दिया तो भी सांस फूल रहा है,
तब क्या करूं, मुझे मॉर्फिन देना पड़ा और उनकी डेथ। ये दिस इज अ टिपिकल केस ऑफ यूथनेसिया, यानी किसी को, और अगर इफ यू गो टू द इंटरनेट यू विल फाइंड लॉट ऑफ लिटरेचर ऑन इट। व्यक्ति की इच्छा के ऊपर निर्भर करता है, उसकी मानसिक स्थिति पर निर्भर करता है, उसकी शारीरिक स्थिति पर निर्भर करता है, कौन निर्णय करेगा। ऐसे तो लोग होते हैं वो कभी मरना ही नहीं चाहते, कैसी भी स्थिति पर हो, लोगों के टट्टी पेशाब में पड़े रहेंगे, नहीं उठ सकते, जा सकते, लेकिन मरना नहीं चाहते। और ऐसे भी लोग होते हैं जो कहते हैं नहीं बाबा अब नहीं करना। मैं तो बनारस में हूँ, कई साधुओं को जानता हूँ कि साधुओं ने यूथनेसिया नहीं, स्वयं जिसे कहते हैं आप कहोगे आत्महत्या कर, वो अधिक जीना नहीं चाहते थे, उन्होंने स्वयं मृत्यु को स्वीकार कर लिया था। तो दिस इज अ वेरी बिग सब्जेक्ट, आई डोंट नो वेदर इट इज पॉसिबल फॉर इट टू बी डिस्कस्ड, दिस इज अ लीगल मैटर एज आई टोल्ड यू। अभी रिसेंटली सुप्रीम कोर्ट, यानी ऑर्डिनरी कोर्ट की बात नहीं, सुप्रीम कोर्ट ने सारी कंसिडरेशंस करके और उसको लीगलाइज कर दिया है अंडर सर्टन सर्कमस्टांसेस। ये होना चाहिए, ये होना चाहिए, ये लॉयर के सामने होना चाहिए, और उसमें ये होना चाहिए कि वो उठ बैठ नहीं सकते, खा नहीं सकते, ये सब इनवैलिड हो गए हैं, बीमार हो गए हैं, ऐसा ऐसा सब होगा, तब वो कर सकते हैं। सो आई गो डोंट गो इनटू डिटेल्स ऑफ इट। ओके महाराज जी, सुप्रीम कोर्ट ने एंड ऑफ लाइफ डिसीजन बोला है रादर देन यूथनेसिया, दे कॉल इट एंड ऑफ लाइफ डिसीजन। हां वही तो, इतने से वर्ड नहीं यूज किया मैं, दे यूज द टर्म एंड ऑफ लाइफ डिसीजन। हां यू कैन एंड द लाइफ महाराज। अच्छा भाई, हां जी भाई, मेरा ये आप तो वकील है, आप बताइए यूथनेसिया के बारे में। महाराज ये नहीं, वो तो बराबर है, मैं ये पूछना चाहता हूँ कि यदि इस कंडीशन में सुसाइड करते हैं या एंड ऑफ लाइफ लाते हैं तो शास्त्र में और धर्म में ये लिखा हुआ है कि हमें जितना दुख भुगतना है हमारे कर्म के अनुसार, यदि उसके पहले हम चले गए तो दूसरे जन्म में बचा हुआ दुख भुगतना ही पड़ेगा। इसलिए नहीं करते, लेकिन याद रखिए जैनिज्म में, हिंदुइज्म में, कई जन्म में, जैनिज्म में संथारा है कि नहीं है? हाँ है। अगर ऐसी सिचुएशन है, पर्टिकुलर सिचुएशन इस प्रकार की आ जावे, तो गुरु के साथ में सामने जाके आप संथारा कर सकते हो, व्रत ले सकते हो कि हम खाना पीना बंद कर दिया हमने, तो 7-5 दिन में मृत्यु होती है तो 25-30 दिन तक भोगना पड़ेगा उसको, जो भी होगा वो कर निकल जाता। तो संथारा वहां पे भी है और हिंदू धर्म में भी है, कई धर्मों में इस प्रकार की चीजें हैं, अलाउड है लीगली, यानी धर्म की दृष्टि से अलाउड। तो हमारे धर्म तो सन्यासियों के लिए बता दूं, गंगा में जाकर शरीर त्याग करना या भृगुपतन यानी ऊपर पहाड़ से कूद के शरीर त्याग करना, ये सन्यासियों के लिए अलाउड है। और एक आध चीज और भी है, उस तीन प्रकार से आप सन्यासी साधु साधु जो है वो शरीर त्याग करते, तो उसमें तो ये भी आवश्यक नहीं है कि बीमार होवे, बीमार न भी होवे तो भी। और मैंने तो जानता हूँ यहाँ पे 2-4 साधुओं ने अपना ठीक ठीक रहे थे लेकिन अपना शरीर त्याग किया। तो अब ये बड़ा डिफिकल्ट क्वेश्चन है इस पर, क्योंकि ये लीगल भी है और इंडिविजुअल भी है, सेंसिटिव क्वेश्चन। चलिए दिलीप भाई, अब आइए आपको टैकल किया जाए। इन्होंने बहुत सारे क्वेश्चन किए हैं, फटाफट इनको जवाब करना पड़ेगा, 15 क्वेश्चन है, निवेदिता भी कोई कम नहीं है, निवेदिता भी कोई कम नहीं है, चलो जल्दी जल्दी करना पड़ेगा। हाँ महाराज, मेरा पहला जो सवाल है जिस ये चिरंजीव पे, जिस पे आपने अश्वत्थामा के बारे में तो बता दिया कि उन्होंने इतने पाप किए थे या गलत कर्म किए थे जिसके कारण वो भुगत रहे, पर बाकी जो है उनके बारे में क्या है? दैत्यराज बलि, वेदव्यास ने क्या गलती की थी या क्या गलती नहीं उसमें बलि का प्रश्न नहीं, वो तो अच्छे के लिए है, उन्होंने कहा ना कि वो श्लोक है ना अश्वत्थामा बलिर्व्यास, मैंने श्लोक बता दिया ना अश्वत्थामा बलिर्व्यास हनुमत विभीषण तथा ऐसे 7 और उसके बाद में मार्कंडेय, इसका अगर रोज स्मरण करे व्यक्ति तो शरीर चिरंजीवी होगा और स्वस्थ रहेगा। ये है बस, यही प्रश्न है आपका, इसी का जवाब दिया, उनको आप याद करिए तो आप लंबा जीवन आएगा, क्योंकि प्रतिदिन याद कर रहे हैं आप, संकल्प कर रहे हैं
तो आपका जीवन जो है वो शारीरिक दृष्टि से लंबा हो जाएगा और कुछ नहीं। चलिए महाराज, ये इसका मीनिंग क्या है मेडिकली? व्हाट इज द मीनिंग ऑफ क्रोमोसोमल टेलोमर्स? ये डीएनए है, मैंने ढूंढने की कोशिश की। नहीं नहीं, क्रोमोसोम तो समझते हो ना जी, हमारे जितने बॉडी के अंदर जो सेल्स होते हैं ना, सेल्स का जो उसका जो बीच में जो न्यूक्लियस होता है उसके अंदर फाइन क्रोमोसोम्स होते हैं जिसके अंदर हमारे शरीर की बनावट कैसी होगी। हमारे जैसे अब हमारे के आपकी नाक है तो मेरी नाक का क्रोमोसोम और आपकी नाक का क्रोमोसोम भिन्न होगा। आपके पिता से क्रोमोसोम आया है तो आपने पिता के पिता की जो बातें ना, पिता के स्पर्म तो माँ के स्पर्म से मिले हैं, तो पिता और माँ के क्रोमोसोम जो हैं वो मिलके हम बने हैं। तो हमारा जो बनावट है और आपके बनावट में जो अंतर है ये क्रोमोसोम के कारण, और हमारी उम्र भी जो है वो क्रोमोसोम पर निर्भर करती है। तब क्रोमोसोम के अंदर उसको आप बदल नहीं सकते, वो तो चलेंगे। उसके बाद में आपके बच्चे होंगे तो उनके अंदर थोड़ा सा परिवर्तन हो जाएगा, ऐसा ऐसा अपने आप होता है। साइंटिस्ट लोगों ने कहा है कि हम उसको क्रोमोसोम को हम आर्टिफिशियली चेंज कर सकते हैं। ये टीलोमर होता है क्रोमोसोम के एंड के ऊपर जो पोर्शन होता है, आखिरी उनके एक लंबी रस्सी जैसी है ना, तो उसके एंड में दोनों तरफ जो है उसके जो जो पोर्शन होता है उसको टीलोमर कहते हैं। उसको साइंटिस्ट लोग हाथ लगा सकते हैं, तो उसको वो लोग मॉडिफाई करके मानव की उम्र को कम करना, हमारे की उम्र को ज्यादा करना, स्वस्थ बनाना, ये सब रिसर्च वो लोग करते हैं। और वो कहते हैं कि ऐसे रिसर्च करने पर 2020 या 2025 तक ऐसे हो जाएगा कि वो लोग 150 वर्ष आदमी जी सकेगा, ऐसा ऐसा। अभी किसी अमेरिकन ने बताया था कि स्टेप सेल के अंदर यदि एट द अर्ली एज यदि किया जाता है तो वो 250 वर्ष जिएगा। अब भैया अब ये और उसने खुद से कहा था कि मैं जीऊंगा, जो भी हो करा होगा ठीक है उसने। चलो तीसरा, people want to live for a long life when there are always pains and sorrows in the world. Why researchers are not making a beautiful of long life and the same time they give an idea for medicines to make it life happy and peaceful when scientists are making research for ailments. हमेशा सारा हजार साल मानव सबसे जब से जीवित रहा है तब से वो लॉन्ग लाइफ और हैप्पी लाइफ के लिए तो प्रयत्न कर रहा है। और क्या कहा, अमृत, सारा का सारा अमृत के रिसर्च किया है अमृत लाने के लिए। अरे शराब पीते हैं, ट्रांकविजर लेते हैं, एंटी डिप्रेसेंट लेते हैं, तुम बोलते हो फिर भी कि शांति नहीं करते, हमारी चिंता हो रही है तो एंटी डिप्रेसेंट ले लो, ट्रैंक्विलाइजर ले लो, अरे शराब पी लो थोड़ी सी, ये काय के लिए है? वही तो, यही तो साइंटिस्ट लोग करते रहते हैं और क्या कर रहे हैं। तो इससे होने वाला क्या रहता है, कुछ होता है क्या? उल्टा हो जाता। इसके जवाब में बुद्ध ने भी तो ये देखा था, बीमारी देखी थी, बुढ़ापा देखा था, मृत्यु देखी थी, उसके बाद डॉक्टर नहीं बने बुद्ध, बन जाते ना डॉक्टर बन जाते। ऐसे भी लोग हैं मैं जानता हूँ, सेंट ल्यूक जो थे वो एक युवक थे और उनके उनका जो एक फादर जैसे थे, उनको बीमारी हो गई थी, मर गए थे, उनको उसकी माँ को भी कष्ट हुआ था, बहुत दुख हुआ था, तो उनको बहुत गुस्सा आया कि ये जो है भगवान जो है ये मारता है, मैं डॉक्टर बनूंगा और भगवान जो मारता है मृत्यु देता है उसके अगेंस्ट में स्ट्रगल। तो वो डॉक्टर बने थे, डॉक्टर हो गए थे सेंट ल्यूक, उसके बाद में कन्वर्शन हो गया, वो ईसा मसीह के अंतरंग हो गए, संत हो गए। तो भाई ये तो होता है, आप बोल रहे हो डॉक्टर हमेशा फेल होते रहे हैं, इसलिए भगवान बुद्ध डॉक्टर नहीं बने, मृत्यु को दूर करने के लिए उन्होंने दूसरा उपाय निकाला। जी हो गया जी, बराबर। ये तो प्रश्न आपका ठीक ही प्रश्न नहीं था, क्या डॉक्टर लोग तो हमेशा ही करते रहे, हमेशा ही असफल रहेंगे, हाँ कुछ नहीं होने वाला है, आपको ज्यादा से ज्यादा दवाई दे देंगे, सुला देंगे, और जब उठोगे तो फिर सिर में दर्द होगा, फिर पेट में दर्द होगा, या कितना भी ऑपरेशन करा लो, रिप्लेसमेंट करा लो, कुछ नहीं होता, हार्ट रिप्लेसमेंट भी कर लिया कुछ नहीं होने वाला,
अरे भाई बुद्ध का ही उपाय लेना पड़ेगा, सर्वम दुखम, दुख है, दुख का कारण है, कारण क्या है, ये शरीर नहीं है, इच्छा है, वासना है, तृष्णा है, और ये तृष्णा दूर होगी, उस तृष्णा को अष्टांग योग के द्वारा दूर होगी, विचार के द्वारा, साधना के द्वारा, उसके बिना नहीं होगा। चलिए चौथा प्रश्न, कैन एथिकली करेक्ट टू प्रोलोंग द लाइफ विद द हेल्प ऑफ मेडिसिन अगेंस्ट द विशेस ऑफ गॉड, दैट इज व्हाट विशेस ऑफ गॉड। अच्छा भाई विश गॉड की विश आप बता दो हमको, बता देंगे, बता दीजिए, जवाब बता दीजिए आप, यम बताइए आप, गॉड की विश क्या है, गॉड की विश ये कि जितना लंबा वो चाहे, गॉड मारना चाहता है कि बचाना चाहता है, हम क्या जाने, हम नहीं जानते, पर बीमारी, अरे हम गॉड की विश तो जानते नहीं है, अरे गॉड भी है, अरे गॉड है भी कि नहीं ये भी नहीं मालूम, गॉड जानते भी नहीं है और कहते हैं विश ऑफ गॉड, कौन सी भगवान, महाराज ये तो आपने बता दिया, भगवान बचाना चाहता है वो डॉक्टर, डॉक्टर गॉड है, अरे डॉक्टर, डॉक्टर के माध्यम डॉक्टर, डॉक्टर के माध्यम से भगवान बचाना चाहता है, तो आप क्यों कहते हो कि विश गॉड के अगेंस्ट है, गॉड की विश के अगेंस्ट है, गॉड शायद बचाना चाहता है तो उसने डॉक्टर को भेज दिया, उसके बाद भगवान गॉड मारना चाहता है, पैसा खर्च करा के मारना चाहता है तो उसने मार भी दिया, पैसा भी खर्च करा दिया, तभी आप भगवान की इच्छा कैसे जान सकते। चलो आगे चलो, व्हाट इज द इंडियन कल्चर व्हिच टीचेस एन आइडियल, मैंने तो ये आपसे प्रश्न किया है इसके अंदर जी? मैंने तो ये प्रश्न किया है गॉड की विश क्या है, अगली बार आपसे पूछेंगे जी, अब ईश्वर की इच्छा क्या है आप ही बताएंगे ईश्वर। अच्छा पांचवा, हाँ जी, व्हाट इज द इंडियन कल्चर, इंडियन कल्चर व्हिच टीचेस एन आइडियल वे ऑफ लाइफ एंड डेथ, यस व्हाट इज द आइडियल वे ऑफ लाइफ एंड डेथ, इंडियन कल्चर क्या, अकॉर्डिंग टू इंडियन कल्चर व्हाट इज द आइडियल वे ऑफ लाइफ एंड डेथ, लाइफ एंड डेथ ना, यस यस महाराज, वर्णाश्रम धर्म, हिंदी हिंदुस्तान हिंदू धर्म में वर्णाश्रम धर्म है जी, जैन धर्म में भी आइडियल वे ऑफ लिविंग बता दी गई है, सारा इतिहास पुराण महाभारत यही तो बताते हैं कि आइडियल वे ऑफ लाइफ क्या है, आदर्श रामायण राम को बताया, बड़ा बड़े महान महापुरुषों का सारा वर्णन पुराणों में मिलता है आपको, महाभारत में पुराणों में सब मिलता है, तो दीज आर द आइडियल वेज, ये आप सीधा बात है, वो तो बिल्कुल क्लियर है, हिंदू हिंदू धर्म वर्णाश्रम धर्म है, भीष्म पितामह जैसे महापुरुष भी हो गए हैं जी, राम हो गए हैं, लक्ष्मण जैसे भी थे, अलग अलग प्रकार के थे, तो भक्त गुरु भाई कैसा होना चाहिए, गुरु कैसा होना चाहिए, ये सारे के सारे तो बताए गए हैं आपको, और क्या चाहिए, आइडियल वे। नेक्स्ट, व्हाट इज द आइडियल वे ऑफ डेथ, व्हाट इज, ये लाइफ तो आइडियल समझ में आ गई, भीष्म पितामह आइडियल वे ऑफ डेथ है, डेथ की भी तो बात बताइए ना, भीष्म पितामह तो मिच्छा मृत्यु की बात कही थी उन्होंने, स्वामी विवेकानंद का है, उन्होंने इच्छा मृत्यु की बात कही थी, उन्होंने मृत्यु को लोगों ने जीता है, अगर हमारे हाथ में है तो हम कैसे मरूंगा, और मेरे पास नहीं है तो फिर कैसे मरूंगा, मृत्यु के भी सभी जगह आपको मिलेगा, मृत्यु के भी कितने लोगों का आप भी पता लगा लीजिए, कितने कैसे कैसे लोग मरे हैं, कैसे संत मरे हैं, कैसे महात्मा मरे हैं, ये पता लगा लीजिए, सारा पुराणों में आपको मिलेगा, तो ये इच्छा मृत्यु से भी हम छुटकारा पा सकते हैं। When everyone... इच्छा मृत्यु भी तो है ना जी, अब आपको आप ये तो तपस्या करनी पड़ेगी इच्छा मृत्यु के लिए, आपको तपस्या करनी पड़ेगी इच्छा मृत्यु के लिए, मतलब नेक्स्ट सवाल नहीं है? तो फिर आप तैयार रहिए मरने के लिए। When everyone desire to live a long and a happy life, and which is the enhancement of the life, today it is a topic, an article, so
How is it possible in a poor country? अरे पुअर कंट्री में ही पॉसिबल है. अरे जो गरीब है ना वो ज्यादा हैप्पी हैं. और क्या? एवरी इंक्रीज इन इनकम इंक्रीजेस द ब्लड प्रेशर. याद रखिए गरीब लोग जो है, धनी लोग जो है वो उनके यहाँ पे ज्यादा ट्रैंक्विलाइजर और शराब चलती है. अमेरिका फॉरेन में जाओ आप, तुम तो घूम आए हो जानते हो. उन लोगों के जीवन में टेंशन ज्यादा होते हैं, वो लोग दुखी ज्यादा है. पैसा बढ़े तो आपको प्रॉब्लम्स बढ़ते जाएंगे, ब्लड प्रेशर बढ़ते जाएगा. ये मैंने आर्टिकल में लिखा हुआ है, टेक्स्ट बुक ऑफ मेडिसिन में है. एवरी इंक्रीज इन ब्लड प्रेशर आफ्टर इंक्रीज इन इनकम, यानी मंथली इनकम 5,000 से ज्यादा जैसे बढ़ती चली जाएगी वैसे आपका ब्लड प्रेशर बढ़ता जाएगा. ये आपका स्टेटिस्टिक्स करके बताया है मेडिसिन में. तो ये मत समझिए कि अरे धनी लोग होते हैं तो वो सुखी होते हैं, नहीं होता. और यहाँ हमारा आदमी है, दिन भर काम करेगा, रात को खा के मजे से सो जाएगा. और यहाँ पे धनी आदमी जो है उसको गोलियां टेबलेट खानी पड़ेंगी. ये नहीं समझते? तो ये मत सोचिए आज का गरीब पुअर कंट्री एनहांसमेंट ऑफ लाइफ जो है उसको ध्यान से देख. केवल एनहांसमेंट का मतलब ये नहीं कि खाना पीना बढ़िया होना चाहिए. माइंड के एनहांसमेंट की बात भी तो है. और माइंड के एनहांसमेंट से को पैसे से कोई लेना देना ही है, गरीबी से कोई लेना देना नहीं. रोज जाएगा, भगवान का भजन करेगा, मस्ती में रहेगा और टेबलेट वेबलेट नहीं खाएगा. जी चलो. माने इट्स अ क्वेश्चन, व्हाई स्वामी जी एक्सपायर्ड एट द एज ऑफ 37, शंकराचार्य जी एट द एज ऑफ 32. अब आप पूछो वो अमेरिका के. But when there was a lot of work to do, if Swamiji would have lived for another 40-50 years, the better position of the we people. Hey, अब ये बताओ कितनी हो? अब ये तो decide करो कि कितने साल रहते. आपने decide तो किया नहीं कि वो 100 साल रहना चाहिए था उनको या 150 साल रहना चाहिए था. आप तो बता ही नहीं रहे हो. आपने तो statement कर दिया कि ज़्यादा रहना चाहिए. नहीं ये जानना चाहते हैं. देखो देखो सर, भगवान बुद्ध तो 72 years रहे ना. क्या भगवान बुद्ध 72, महावीर 72 साल तक रहे. जी तब आप बोलेंगे कि भाई वो 92 तक रहते तो और भी अच्छा रहता. अरे स्वामी विवेकानंद ने कहा है कि मैंने जो किया है उसका प्रभाव 1,500 वर्ष तक पड़ेगा. शंकराचार्य ने किया है वो अभी तक चल रहा है. उसको जीवन में कौन उतारेगा? उनके करने से क्या होता है? स्वामी श्री रामकृष्ण कहते हैं ये महापुरुष जो हैं अपने जीवन में मानव जाति के 1,000 वर्ष जीते हैं, जी लेते हैं. हम आपको हमारे वर्षों से काउंट कर रहे हैं, उनके वर्ष से काउंट नहीं कर रहे. हमारे तो ढीला ढाला चल ही रहा है. स्वामी जी ने 39 years जो हैं इतना इंटेंस लाइफ लीड किया है कि हम अगर लीड करें ना तो हमको 150 साल लग जाएंगे. हमारे 150 साल उन्होंने 39 वर्ष में जी दी. ये क्यों नहीं सोचते हो? इट इज द क्वेश्चन ऑफ इंटेंसिटी, इज नॉट द एज. बड़ा ढीला ढाले आदमी 90 बरस तक रहता है, कुछ नहीं किया सारे जीवन उसने, क्या फायदा. और इन लोगों ने 150 साल 200 साल के बाद जो है वो उन्होंने 30-40 वर्ष में लिख करना है. शंकराचार्य क्या जरूरत है वापस आने की? क्या जरूरत है? उन्होंने जो किया है वो तो अभी 5,000 वर्ष तक चलेगा, क्या आवश्यकता है? ठीक है जी. जी महाराज बिल्कुल क्लियर हो गया. अब मेरा ये कहना, ये भी मेरा जुड़ा है कि अगर अधिक रहते ना तो बेचारे बोर होते यहाँ पे. कि मेरे लोग तो मेरी बात मान ही नहीं रहे हैं, बोर हो जाते. चलो जी. आठवां, when death is certain, time of death and birth is certain, then how you can prolong your longevity of life and a better quality of life. जो ये लिखते हैं आपने बताया कि लाइफ एनहांसमेंट करना,
पर एवरीथिंग इज सर्टन एंड मेड बाय गॉड. अरे भाई मैंने देखो कही, देखो मैंने ये भी तो कहा है कि डिटैचमेंट, डिवोशन, डिस्क्रिमिनेशन, उसके बाद अपने मन की क्वालिटी को इम्प्रूव करो. अबाउट द फिजिकल बॉडी, माइंड को तो इम्प्रूव कर सकते हैं हम, क्वालिटी ऑफ मेंटल हेल्थ इम्प्रूव नहीं कर सकते क्या? तो आपका प्रश्न क्या है? डेथ तो सर्टन है ही, इसको तो मान के चलते हैं, सभी जानते हैं, लेकिन हमारे हाथ में जितना है उसको तो मजे से रहे, अच्छी तरह जीवन व्यतीत करें, क्वालिटी ऑफ मेंटल क्वालिटी तो इम्प्रूव करें. वो सारा डिस्कस कर लिया है मैंने, फिजिकल क्वालिटी के बारे में बात कर ली है, मेंटल क्वालिटी की बात है, ये हमारे साथ में पास में है. तो next is, psychologically speaking, faith in God or prophet ultimately boils down to faith in some ideals. What these ideals are boils down. स्वामी विवेकानंद का, मैं यदि फेथ करोगे तो शिव ज्ञान से जीव सेवा, यह है कि नहीं? शिव ज्ञान से जीव सेवा, प्रत्येक आत्मा ब्रह्म है, ये तो है श्री राम स्वामी विवेकानंद. एक इंडिविजुअल तो नहीं, जिनके जो उनके उपदेश हैं, आइडियल हैं, वही तो हैं. स्वामी विवेकानंद में विश्वास करता हूँ, लेकिन मैं रोगी नारायण की सेवा नहीं करता हूँ, तो क्या स्वामी विवेकानंद में विश्वास हुआ? मैं आत्मा में विश्वास नहीं करता हूँ, स्वामी विवेकानंद में विश्वास करता हूँ, ऐसा हो सकता है क्या? जो अमनुष्य है, जो महावतार है, वो आदर्श के प्रतीक होते हैं, वो इंडिविजुअल नहीं होते, उनमें सब श्री राम कृष्ण है. श्री राम कृष्ण को अगर तुम स्वीकार करते हो तो सर्वधर्म समन्वय को स्वीकार करोगे. भगवान के ईश्वर दर्शन जीवन का लक्ष्य है, इस आदर्श को स्वीकार करे बिना क्या श्री राम कृष्ण को मानना ठीक होगा क्या? समझ में आ गई बात? जी बिल्कुल. यानी याद रखो, इंडिविजुअल जो है वो आदर्श नहीं होते, उनके जो उपदेश है वो आदर्श होते हैं, उपदेश जो है उनको हम स्वीकार करते हैं. यानी ऐसा है ना कि इन उपदेशों को हम बोल दिया कि आत्मा आत्मा ब्रह्म है तो कैसे समझें? वो स्वामी विवेकानंद का जीवन देखो, व्याकुलता से ईश्वर दर्शन प्राप्त होता है, कैसे देखें? श्री राम कृष्ण का जीवन देखो, जीवन के माध्यम से वो आदर्श प्रकट होते हैं. चलो अब है, पूर्व मीमांसा में कहा गया है कि पूजा ईश्वर की या भक्तों की जाए, देवता की पूजा ना करो. हाँ नहीं, ये तुम जो गीता के तुमने श्लोक बोले ना, हाँ 20-21 वहाँ पे चार श्लोक तुमने बताए, हाँ उसके अंदर लिखा हुआ, हाँ तो वहाँ पे क्या है, उन्होंने वहाँ पे ये लिखा हुआ है कि कुछ लोग जो हैं वो अन्य देवताओं को डेमी गॉड्स की पूजा करते हैं, हाँ वो उनकी पूजा करते हैं, हाँ. और उससे क्या है, उससे वो कष्ट पाते हैं, उससे वो फंस जाते हैं, ये बताया गया जी. तो अधिकरस्तेषां, तो देवता की पूजा इंद्र देव की या इन लोगों की पूजा न करते हुए हमने रामकृष्ण की पूजा करना, इट मीन्स देखो, हाँ नहीं, प्रश्न ये है कि अगर आप जिस प्रकार के देवता की पूजा करेंगे तो उसका फल वैसा ही मिलेगा आपको. आपने इंद्र की पूजा की है तो आपको खाना पीना बढ़िया मिल जाएगा, इंद्र भगवान ने दिया, लेकिन मन की शांति नहीं मिलेगी. Yes, yes. श्री राम कृष्ण की पूजा करेंगे तो आपके मन की शांति आ गई, भगवान के लिए व्याकुलता आएगी. ये बात जैसे डेमी गॉड जो लोग नहीं समझते हैं वो तो जाते हैं भैरव बाबा की पूजा करते हैं, हमारे मकान के हमारे भैरव बाबा की पूजा करते हैं, तो भैरव बाबा की पूजा करते हैं तो ईश्वर दर्शन के लिए थोड़ी करते हैं. भैरव बाबा हमको पैसा दे देना, हमारा बच्चा को ठीक कर देना, यही करते हैं, वो जो करते हैं वो मिलेगा. तो व्यक्ति जिस प्रकार का है, जो जो भगवान गीता में चार श्लोकों में यही होता है कि अधिकांश लोग जो हैं इस प्रकार की पूजा करते हैं, मेरी पूजा नहीं करते श्री कृष्ण की. श्री कृष्ण की पूजा करना यानी तो मोक्ष की प्राप्ति करनी. तो हमने ये देवताओं की पूजा इनसे दूर हो जाना चाहिए. अब उनसे व्यक्ति के ऊपर निर्भर करता है, अधिक कितने लोग कहाँ करेंगे, अधिकांश लोग तो देवताओं की पूजा करते हैं, इसी में करते हैं.
अच्छा आगे स्वामी जी अंतर्यामी थे, वो सब जानते थे क्या हुआ है क्या होगा, तो उन्होंने ऐसा क्यों कहा कि माँ काली की जीर्ण हालत में देखकर विचार आया कि अगर मैं होता तो ऐसी स्थिति नहीं होने देता। वो वहां पे ये माँ काली नहीं है, ये वहां पे है क्षीर भवानी, क्षीर भवानी है उसमें कश्मीर में, कश्मीर में एक क्षीर भवानी करके वही दुर्गा में माँ माँ की है, जगदम्बा की मूर्ति है। अच्छा। उसका मंदिर वंदिर सब जीर्ण तीर्ण हो गया था जी। अब ये जो उन्होंने ये कहा माँ जगदम्बा के भक्त या शिष्य के रूप में या संतान के रूप में कहा कि मेरी माँ का मंदिर उन्होंने तोड़ दिया, बहुत बड़ा अंतर्यामी का प्रश्न नहीं होता जो हम किस लेवल पर अपने को रखते हैं। अगर अंतर्यामी होगा ना तो आदमी कुछ भी नहीं कर से करेगा, बस चुपचाप बैठा रहेगा। अंतर्यामी का यहाँ प्रश्न नहीं उठता, वो तो उनकी कितनी भावना है, उनमें कैसा जोश है कि अगर ये होता यहाँ के लोगों ने कुछ नहीं किया मैं होता तो कर देता। यानी वो लोग उन लोगों को दोष दे रहे हैं कि तुम लोगों ने अपनी जान क्यों नहीं दे दी, उन्होंने देवी का मंदिर को नष्ट किया, माँ का मंदिर को नष्ट किया, मैं होता तो मैं उसको। इसमें यहाँ अंतर्यामी के प्रश्न का उत्तर वो नहीं आता, प्रश्न नहीं आता। आगे आगे जब एक छोटा सा कीड़ा कोरोना का जिसे हम आंखों से देख भी नहीं सकते वो हमारी जान ले सकता है, तो स्वामी जी और महात्मा जी जो ईश्वर दर्शन है वो आध्यात्मिक ज्ञान से परिपूर्ण है, तो जब हम उनके निकट दर्शन करते हैं और आशीर्वाद लेते हैं तो हमें साधना का पथ ऑटोमेटिकली क्यों नहीं मिल पाता है? अच्छा वो जो कोरोना है ना जी, वो छोटा कोरोना, हाँ, सुन रहे हो कि नहीं? हाँ हाँ महाराज जी, दिलीप भाई, हाँ जी महाराज, छोटा सा कोरोना है ना, हाँ, कोरोना वायरस इतना कितना पावरफुल है ना जी, लेकिन 90% इंडिया में तो 95% लोगों को क्यों नहीं हुआ ये बताइए? इंडिया में तो अफेक्ट ही नहीं हुआ, उसका प्रभाव ही नहीं पड़ता, कुछ लोगों में होता है कुछ में नहीं होता है, ये क्यों होता है ये बताइए? कुछ में होता है कुछ नहीं होता है ना, ये बताइए क्या कारण? जवाब मिल गया, बताइए ये है कि नहीं, ये बात है कि नहीं, ठीक है ना जी? जी बिल्कुल, बोलो जी, बराबर जवाब मिल गया। ये क्यों नहीं होता, क्यों होता है? कुछ में कुछ है, इम्यूनिटी है महात्मा के आशीर्वाद से, अभी हम इम्यून हैं। नहीं बोलिए, आशीर्वाद से, हाँ नहीं इम्यून है आप, हाँ वो इम्यून है आप, इतने इम्यून है कि बेचारा महात्मा का पावर जो है वो भी नहीं घुस रहा है आपके अंदर। चलो हो गया, एक जागृत बहन का एक सवाल था। अच्छा फिर क्या? स्मशान वैराग्य की भावना लंबे समय के लिए कैसे बनाए रख सकते हैं, जब कभी किसी की मृत्यु या कुछ होता है तो दुख होता है? हाँ, स्मशान वैराग्य जो होता है, हाँ। अच्छा ऐसा है कि स्मशान वैराग्य पीछे विचार नहीं होता, एक परिस्थिति हुई, हमारा सगा संबंधी हम जिस प्रिय था वो मर गया, हाँ। तो हमको वैराग्य हो गया, अरे ये संसार ऐसा ही है, उसके पीछे विचार नहीं होता, विचार के बिना वो वैराग्य जो हो स्थिर नहीं रहता, कुछ दिन रहता है उसके बाद। जो सेंसिटिव व्यक्ति है उसको एक बार से होने से हो जाता है, बुद्ध ने तो खुद के जीवन में तो कुछ नहीं हुआ ना, उन्होंने दूसरे को देखा और उसको वैराग्य होगा, सारा जीवन के लिए वैराग्य होगा, ही वाज वेरी सेंसिटिव। हम लोग पहली बात सेंसिटिव नहीं है, दूसरा विचार नहीं, दस लोग मर जाएंगे हर बार स्मशान वैराग्य होगा, ओहो 24 घंटे तक बड़ा दुख लगेगा, फिर ठीक है वो किसी वैसे के वैसे ही। ठाकुर बोलते हैं ना कि हर साल बच्चा मर रहा है और हर साल बच्चा पैदा हो रहा है, वैराग्य होता ही नहीं, ये विचार के अभाव में वैराग्य नहीं होता, हम सेंसिटिव नहीं है ये होता ही रहता, विचार करना पड़ेगा, सेंसिटिव बनना पड़ेगा, नहीं तो ऐसा ही होगा। ठाकुर तो स्पष्ट कहते हैं ना,
कि बच्चों को लड़की को खिलाने का नहीं है, शादी को देने का नहीं है, और लड़की हो हर साल बच्चे होता ही जा रहा है, ये क्या संसार में पड़े हुए हैं, कष्ट पा रहे हैं लेकिन भोग में पड़े। चलिए अच्छा एक और तुम्हारा था ना, तुमने कहा आपका जो आर्टिकल है वो वेस्टर्न है, है? हाँ यस, आफ्टर रीडिंग द कंप्लीट आर्टिकल व्हाट appears is the article is appreciating the western way of modern life which is quite against the idea of Indian philosophy of living life and death in a spiritual way. अरे आप क्या कर रहे हो, आपने अपने धोती कुर्ता तो पहनते नहीं हो, वो modern way की life आपने तो पूरी record कर ली है, अब मेरे आपके जैसे लोगों को समझाने के लिए मेरे को western way में नहीं बोलना पड़ेगा क्या? बोलो, आप ही लोग वेस्टर्नाइज हो गए तो आपको समझाने के लिए तो करना पड़ेगा। अरे बाबा सब वेस्टर्न, हम सब वेस्टर्न हो गए हैं। अच्छा देखो उसके अंदर मैंने 4D लिखे हुए है ना, 4D है ना जी, 4D है, ये क्या है? हाँ तो ये भी क्या वेस्टर्न है क्या? इंडियन फिलोसफी। हाँ वेस्टर्न क्या है ये? ये क्या है? 4 योग है, डिस्क्रिमिनेशन इज ज्ञान योग, डिटैचमेंट कर्म योग, डिवोशन भक्ति योग, और डिसिप्लिन हो गया राजयोग। राजयोग ठीक है जी। चलो अब निवेदिता, ठाकुर है सेठ इन कोलिते निगमेर पाथ नॉट नॉय आगमेर पाथ व्हेन ईशान इज डूइंग पुरुष चरण दैट टाइम ठाकुर इज टेलिंग हिम वेद जो है वो क्योंकि वो आगम आगम याने तंत्र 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 यस यस और तंत्र की विशेषता यह है कि वहां पे जो स्पिरिचुअल प्रैक्टिसेस हैं हम जहां पर जिस लेवल पे हैं उसके अनुसार प्रैक्टिसेस बताई गई। कोई आदमी धन का है, धन को चाहता है तो उसको लेकर प्रैक्टिस चल गई, कोई आदमी और कुछ चाहता है जो अपने उसका मन है जिस लेवल पे है उसके लेवल से बहुत सारे तंत्रों के साथ है। उसमें बहुत फिलोसफी की बात नहीं है, जहां पे है उसके लेवल से प्राप्त, ठीक है, इसलिए वो प्रैक्टिकल। सेकंड इज हाउ द इनवैलिड ग्रैंडफादर आपके आर्टिकल में है, हाउ द इनवैलिड ग्रैंडफादर इज द नीड ऑफ फैमिली द सेम इज विद द इनवैलिड मॉन्क। हाँ तो जो कुछ कर नहीं सकते हैं तो फैमिली में तो दे आर लाइक अ बर्डन। तो हमारे यहाँ तो साधु पढ़े रहते हैं, साधु पढ़े रहते हैं, लोग आते हैं दर्शन करते हैं, तो लोग पढ़े देते हैं, हमारे यहाँ साधु लोग हैं, लोग आते हैं प्रणाम करते हैं दर्शन करते हैं। साधु का तो भी ठीक है पर फैमिली में तो ऐसा बर्डन के समान होता है, फैमिली मेंबर्स ऑलवेज से कब जाएंगे कब जाएंगे। कुछ जगह कुछ लोग तो हैं, कुछ कहीं पे तो ऐसी सिचुएशन है कि जहाँ पे फैमिली में जी नहीं कुछ कहीं पे कुछ लोग हैं, जैसे वो एक सीनियर बूढ़ा हो गया है, बहुत हो गए हैं तो भी उनको रखते हैं, उनकी सेवा करते हैं, लोग जाते हैं, उनको अच्छा लगता है उनकी प्रेजेंस। चलो थर्ड क्वेश्चन है व्हेन वेंटिलेटर का, वो डॉक्टर लोग बोलते हैं कि वेंटिलेटर में डालो। हाँ वेंटिलेटर यानी ये है कि उसको आर्टिफिशियल डेथ कर दो और कुछ नहीं, हम तो कुछ जानते नहीं है, वेंटिलेटर में डालते हैं लोग तो मर जाते हैं। उसको कई चीजें देख के ये जिस पॉसिबिलिटी है वेंटिलेटर में डाल दिया, उसके बाद में वापस आएगा, उसके बाद में एक्टिव लाइफ लीड करेगा कि नहीं करेगा ये देखना पड़ेगा। हाँ वही तो, ये तो बहुत सारे देयर आर सो मेनी थिंग्स एज अ डॉक्टर यू नो देयर आर सो मेनी फैक्टर्स। हां फोर्थ क्वेश्चन इज व्हाट इज योर ओपिनियन अबाउट इथेंसिया, वो तो हो गया मैंने देख लिया। व्हाट इज द मेथड ऑफ पीसफुल डेथ यू हैव टोल्ड, हो गया आपने बोला। व्हाई टुडेज वर्ल्ड द ग्रैंड पेरेंट्स आर नॉट वेलकम्ड इन फैमिली,
वी नो बेटर देन स्वामी जी. बूढ़े लोग मतलब ग्रैंड पेरेंट्स आर नॉट वेलकम इन द फैमिली. क्या है इसमें? ऐसा आजकल अक्सर देखने मिलता है, वृद्धाश्रम वगैरह कितना बढ़ गया है. तो व्हाट इज द रीजन, ये पूछ रही मैं. मेरा जवाब मैंने दिया. आप लोग जानिए, दैट वी नो बेटर देन स्वामी जी. बोलो, बोलिए जी. वी नो बेटर देन स्वामी जी बिकॉज इट इज it's a social problem, financial problem, status problem, every problem are there. Every problem. Paisa samaj mein rehna hai bibi ke saath to buddho ko ghar ke bahar nikalna ye sab hai. Ha bas ye, that is the main thing. Buddha ghar mein nahi chahiye. Theek hai, chalo. Seventh question. Achha, is when question. when we have come to the vanaprastha ashram and for death again we have to go and embrace the samsara, that time what to do and how to tackle that problem? No, vanaprastha mein kya hai, why do you want to go to samsara? No, when we will seek, then who will look after? That is the reason. When we are really invalid, then who will look after us? That nahi to aap vanaprastha kyun, aap pehle to joint sab joint family raha karti thi और सब एक साथ रहा करते थे. आप ही लोगों ने न्यूक्लियर फैमिली बनाई है, तो न्यूक्लियर फैमिली ने आपके बच्चे भी बड़े हो गए, उन्होंने न्यूक्लियर फैमिली बना ली है. पहले तो जॉइंट फैमिली होती थी, चार साल सब एक साथ रहते थे. हाँ, तो वानप्रस्थ की बात, अब तो संन्यास ले लो. वानप्रस्थ की बात तो आ गए आप, उसके बाद फिर आगे तो संन्यास की बात है, पीछे बाहर जाने की बात तो है ही नहीं. ठीक है. अच्छा, भगवान का नाम लो और कुछ नहीं है, भगवान का नाम बस वही. इन प्रैक्टिसिंग ट्रूथ समटाइम्स वी कमिट समथिंग. लास्ट क्वेश्चन है, इन प्रैक्टिसिंग ट्रूथ वी कमिट समटाइम्स समथिंग बट वी फॉरगेट एंड ड्यू टू आवर अदर वर्क देन व्हाट इज इट इज कॉल्ड, इट इज असत्य. उसको नहीं, वो तो उसको आप याद रखो ना मोबाइल फोन में. आपको कभी सुबह पांच बजे मेरे को ये बोलना है, तो उसको आप मोबाइल फोन में अलार्म लगा दो, एक कागज की डायरी में लिख लो, गठान लगा दो, इसे याद रखो आपने जो बोलना है उसको, जो आपने प्रॉमिस किया है ना, उसको भूलते क्यों हो. देयर आर वेरियस टेक्निक्स, देयर सिंपल टेक्निक्स. ओके, चलो, हो गया. हो गया संजय. प्रणाम महाराज जी. महाराज नमस्ते नमस्ते नमस्ते. प्रणाम महाराज. नमस्ते महाराज. महाराज अगले बार हम लोग रामकृष्ण चालीसा करेंगे. अब देखा जाए क्या करेंगे. हाँ, अगले बार. नमस्ते माँ. नमस्ते नमस्ते नमस्ते. ठीक है महाराज जी, बंद करूं? नाच करने भी आ गए जी. जी हाँ महाराज, रत्न प्राप्ति भी था जी. नाच करनी है? नाच करनी जी. जी है ना, स्मिता नाच करने आई क्या? स्मिता जी ट्राई करते रहे कई बार जुड़ने के लिए, शायद वो अपने हस्बैंड के नंबर से जुड़ी हैं. अच्छा, ओके ओके, ठीक है, वेरी गुड. ओम शांति शांति शांति. हरि ओम. श्री राम कृष्ण अर्पणमस्तु. बंद करता हूँ महाराज. हाँ भाई, नमस्ते.